नगर मोहल्ले में अनियंत्रित ट्रैक्टर से टूटे बिजली का 2 पोल को विद्युत विभाग के द्वारा किया जा रहा है दुरुस्त। अब जल्द मोहल्ले में होगा बिजली की आपूर्ति। बता दें कि 2 दिन पूर्व हिलसा शहर के देवनगर मोहल्ला में ट्रैक्टर के धक्के से 2 बिजली का खंभा टूट गया था, जहां मोहल्ले वासियों के शिकायत पर विद्युत विभाग के कर्मियों के द्वारा दोनों क्षतिग्रस्त विद्युत पोल को बदली करने का कार्य किया जा रहा है। अब जल्द ही मोहल्ले में बिजली बहाल कर दिया जाएगा। हिलसा शहर के देवनगर मोहल्ला में 2 दिन पहले अनियंत्रित ट्रैक्टर से 2 पुल टूट गया था। आज मानव बल हिलसा बिजली विभाग के द्वारा गढ़ा जा रहा है। इस पे आप आए हैं यहाँ, इस पे क्या कहेंगे? देखिए, तो हमारे सहायक विद्युत अभियंता की देन है, कन्या अभियंता की इतना जल्दी काम हो रहा है। हिलसा में युद्ध स्तर पर काम हो रहा है। हम लोग भी तत्पर से हम रहते हैं। जब कोई भी पब्लिक का होता है उसको हम लोग दुरुस्त करने के कोशिश करते रहते हैं और किसी को व्यवधान पैदा ना हो। ग्रामीणों को लगा था कि लगभग 10 दिन टाइम लगेगा, लेकिन हम लोग का तत्परता के चलते 2 दिन के अंदर 2 दिन के अंदर काम हो गया। अब बहुत कठिनाई से हो रहा है। हम देख रहे हैं कितना क्लोजिंग है, जगह भी नहीं है, फिर भी हम लोग कर रहे हैं काम। ये तो हमारे सहायक विद्युत अभियंता और कन्या अभियंता की देन है।